ବିଷୟରେ ଅଲରେଡି କିଛି ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ ଡିସ୍କସନ କରିଛନ୍ତି। ସର୍ଟଲି ଆଉ ଥରେ ମୁଁ ରିଭିଜନ କରିଦେଉଛି କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ବିଷୟରେ, ତାପରେ ପୁଣି ଆକୁ ଆମେ ଯିବା। ତାହେଲେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର କାହାକୁ କାହାକୁ ନେଇକିନା ତିଆରି, ତାହେଲେ ଆମେ ପଢିଥିଲେ ପ୍ରଥମେ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ ବିଷୟରେ ପଢିଥିଲେ। ତାହେଲେ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ ବିଷୟରେ ଯୋଉ ପଢିଥିଲେ ଆମେ ଡେସିମାଲ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ ବିଷୟରେ ପଢିବା। କାହା ବିଷୟରେ ପଢିବା? ଡେସିମାଲ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ। ଡେସିମାଲ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ କାହା କାହାକୁ ନେଇ ଗଠିତ? ଜିରୋ ଟୁ ନାଇନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଡିଜିଟକୁ ନେଇକି ଡେସିମାଲ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ ତିଆରି। ତାପରେ ଆମେ ପଢିଲେ ସେ ଯୋଉ ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟମ କୁ ପୁଣି ଭାଗ କରାଗଲା, କାଟାଗୋରି କରାଗଲା, ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବର, ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡ ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବର, ତାପରେ ଭାଗ କରାଗଲା କୋଉଥିରେ ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ, ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ ପରେ ରେସନାଲ ନମ୍ବର, ରେସନାଲ ନମ୍ବର ପରେ ଇରେସନାଲ ନମ୍ବର, ଇରେସନାଲ ନମ୍ବର ପରେ ପଢିଲେ ଆମେ ରିଏଲ ନମ୍ବର, ରିଏଲ ନମ୍ବର ପଢିଲେ ଆମେ ପଢିଲେ ଇମାଜିନାରି ନମ୍ବର, ଇମାଜିନାରି ନମ୍ବର ପରେ ପଢିବା ଆମେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର। ତାହେଲେ ସମସ୍ତଙ୍କର ସେଟ ସର୍ଟ ଲେଖିଦେବା ଆମେ। ତାହେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବରକୁ କୁହାଯିବ ଏନ୍ ବୋଲି, ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡ ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବର କୁହାଯିବ ଏନ୍ ଷ୍ଟାର ବୋଲି, ଇଣ୍ଟିଜରକୁ କୁହାଯିବ ଜେଡ୍ ବୋଲି, ରେସନାଲକୁ କୁହାଯିବ କ୍ୟୁ ବୋଲି, ଇରେସନାଲକୁ କୁହାଯିବ କ୍ୟୁ ଡ୍ୟାସ୍ ବୋଲି, ରିଏଲ ନମ୍ବରକୁ କୁହାଯିବ ଆର୍ ସେଟ୍ ବୋଲି, ସେଇଭଳିଆ ଇମାଜିନାରି ନମ୍ବରକୁ କୁହାଯିବ ଆଇ ବୋଲି, ସେଇଭଳିଆ ଯୋଉ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ସେଟ୍କୁ କୋଉଥିରେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିବା? କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ସେଟ୍କୁ ଆମେ ସି ରେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିବା। କୋଉଥିରେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିବା? ସି। ଆଉ କିଛି ଜାଗାରେ କଣ କରାଯାଏ? ସି ଭିତରେ ଗାରଡ ମଧ୍ୟ ଦିଆଯାଏ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ଭିତରେ, ବୁଝିଲେ ସମସ୍ତ? ସି ସି ଭିତରେ ଗୋଟେ କଣ ଦେବା? ଗାରଡ ଗୋଟେ ଦେବା। ତାହେଲେ ବି ଆମେ ବୁଝିଯିବା ଯେ କଣ ବୋଲି, ଇଏ ହଉଛି କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ସେଟ୍ ବୋଲି। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିପାରିଲେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ସେଟ୍କୁ ଡିନୋଟ କରାଯାଏ କୋଉଥିରେ? କ୍ୟାପିଟାଲ ସି ଭିତରେ ଗୋଟେ ଗାର, ବୁଝିଲା? ଖାଲି ସି ଲେଖିଲେ ମଧ୍ୟ ଚଳିବ, କ୍ଲିୟର ଯାଏ ସମସ୍ତଙ୍କର? ତାହେଲେ ବେସିକାଲି ଗୋଟେ କାହାକୁ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର କୁ ଜେଡ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। କଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ? ଜେଡ୍। ତାହେଲେ ଜେଡ୍ ଭିତରେ କଣ ଥିବ? ସେ କହୁଛି ଯୋଉ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବରଟା ଆମର ରିଏଲ ନମ୍ବର ଆଉ ଇମାଜିନାରୀ ନମ୍ବର ବୋଥ କୁ ମିଶେଇକି ତିଆରି ହେଇଥିବ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର। କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବରଟା କାହାକୁ ତିଆରି ହେଇଥିବ? ରିଏଲ ନମ୍ବର ଆଉ ଇମାଜିନାରୀ ନମ୍ବର କୁ ମିଶେଇକି ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ତିଆରି ହେଇଥିବ। ତାର ଫର୍ମାଟ କଣ କହୁଛି? ତା ଫର୍ମାଟଟା କହୁଛି, ତାର ଜେନେରାଲ ଫର୍ମାଟ ହଉଛି ଏଇଭଳିଆ, ଏ ପ୍ଲସ ଆଇ ଇଣ୍ଟୁ ବି, ବୁଝିଲା? ତାହେଲେ ଗୋଟେ ଜେନେରାଲ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର କାର କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ର ଜେନେରାଲ ଫର୍ମ, ଆକୁ ଜେନେରାଲ ଫର୍ମ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଜେନେରାଲ ଫର୍ମ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଜେଡ୍ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ ଆଇ ଇଣ୍ଟୁ ବି। ତାହେଲେ ମୁଁ କହିଥିଲି ଏ କୁ କଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ? ଏ କୁ ରିଏଲ ପାର୍ଟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତେଣୁ ତାକୁ ଏ କୁ କଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ? ରିଏଲ ଜେଡ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ରିଏଲ ଆର୍ ଇ କ୍ୟାପିଟାଲ ଜେଡ୍, ବୁଝିଲା ସମସ୍ତଙ୍କର? ସେଭଳିଆ ତାହେଲେ ଇଏ ହଉଛି ଯେହେତୁ ଆଇ ମାନେ ଗୋଟେ କଣ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ, ଆଇ ମାନେ କଣ କରିଥିଲି ମାଇନସ ୱାନ ରୁଟ ଓଭର, ତା ବିଷୟରେ ଟିକେ ଡିସ୍କସନ କରିବାକୁ। ତାହେଲେ ସେ କହୁଛି ଯୋଉ ଆଇ, ଆଇଟା ଯାହା ସହ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇଥିବ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟଟା, ଯାହା ସହ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇଥିବ ତାହେଲେ ଟୋଟାଲ ହେଇଯିବ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ। ତାହେଲେ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟରେ କିଏ କିଏ ଅଛନ୍ତି? ତାହେଲେ ଆଇ କୁ ଲେଖିବା ମାନେ କେବଳ ବି କୁ ଲେଖିବା, ତାହେଲେ ଆଇ ଏମ ମାନେ ଇମାଜିନାରୀ, ଇମାଜିନାରୀ ଜେଡ୍ ମାନେ ଜେଡ୍ ରେ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ କିଏ ଅଛି? ବି ଅଛି, ବୁଝିବା ସମସ୍ତଙ୍କର? ତାହେଲେ ଇଏ ହେଲା କିଏ? ରିଏଲ ଜେଡ୍, ଇଏ ହେଲା ଇମାଜିନାରୀ ଜେଡ୍। ମନେକର ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ନବା, କଣ ନବା ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ। ତାହେଲେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଭିତରେ ମନେକର କହିଛି ମାଇନସ ଟୁ ପ୍ଲସ ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଆଇ, ବୁଝିଲା ସମସ୍ତଙ୍କର? ବା ଆଇ ଇଣ୍ଟୁ ଥ୍ରୀ। ତାହେଲେ ଏଇଟା ରିଏଲ ଜେଡ୍ କେତେ? ତାହେଲେ ରିଏଲ ଜେଡ୍ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ କିଏ ମନେକର ୟାକୁ ଜେଡ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, ତାହେଲେ ରିଏଲ ଜେଡ୍ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ମାଇନସ ଟୁ, ଇମାଜିନାରୀ ଜେଡ୍ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ କେତେ ହେବ? ଥ୍ରୀ, ବୁଝିଲା? ସେଭଳି ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ନେଲେ ଜେଡ୍ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ମନେକର ନେଇଯିବା, ଜେଡ୍ ୱାନ୍ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ନେଇଗଲେ ମନେକର ମାଇନସ ଟୁ ମାଇନସ ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଆଇ, ତାହେଲେ କେତେ ହବ? ତାହେଲେ ଆଇ ଇଣ୍ଟୁ ଥ୍ରୀ, ତୁମେ ତ ଜାଣିପାରିବ। ତାହେଲେ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ କଣ ହବ? ତାହେଲେ ବା ଆଇ ଇଣ୍ଟୁ ଥ୍ରୀ, ଏଇଟା କେମିତି ଆଇ ଆଗରେ ଲେଖିପାରିବୁ? ତାପରେ କଣ ହବ? ତାହେଲେ ଏଠି ହବ ରିଏଲ ଜେଡ୍, ତାହେଲେ ରିଏଲ ରିଏଲ କଣ ଲେଖା ହେଇଛି? ଜେଡ୍ ୱାନ୍। ତାହେଲେ ଯୋଉ ରିଏଲ ପାର୍ଟ ରେ କିଏ ଲେଖା ହେଇଛି? ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ମାଇନସ ଟୁ। ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ ରେ କିଏ ଲେଖା ହେଇଛି? ତାହେଲେ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ ରେ ସେ ଜେଡ୍ ୱାନ୍ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ କିଏ ହେଇଯିବ? ସେ କହୁଛି ମାଇନସ ଥ୍ରୀ, କେତେ ହେଇଯିବ? ମାଇନସ ଥ୍ରୀ। ତାହେଲେ ବୁଝି ହେଇଥିବ ସମସ୍ତଙ୍କର ରିଏଲ ପାର୍ଟ କୋଉଟା ଆଉ ଇମାଜିନାରୀ ପାର୍ଟ କୋଉଟା। କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର କୁ ଡିନୋଟ କରାଯାଏ କୋଉଥିରେ? ସେଟ ଟାକୁ ଡିନୋଟ କରାଯାଏ କ୍ୟାପିଟାଲ ସି କିମ୍ବା କ୍ୟାପିଟାଲ ସି ରେ ଗୋଟେ ଗାର। ସେଇଭଳିଆ ତାହେଲେ ସେ କହୁଛି ଜେନେରାଲ ଫର୍ମ କୋଉ ଆକାରରେ ଥାଏ? ଏ ପ୍ଲସ ଆଇ ବି ଫର୍ମାଟରେ ଥାଏ। ତାହେଲେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନମ୍ବର ର ଜେନେରାଲ ଫର୍ମାଟଟା ଆମର କୋଉ ଆକାରରେ ଥିବ? ଏଇଭଳିଆ ଆକାରରେ ଥିବ, ବୁଝିଲା ସମସ୍ତଙ୍କର? କ୍ଲିୟର ସମସ୍ତଙ୍କର? ତାପରେ ଯଦି ଆମେ ଏଇଠୁ ଆଉ ଟିକେ ତାକୁ କାଟାଗୋରି କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବା, ଯଦି ଜଣେ ସାର୍ ଜେଡ୍ ଅଛି, ମନେକର ସପୋଜ ଜେଡ୍ ୱାନ୍ ଗୋଟେ ଅଛି, ବୁଝିଲା? ଜେଡ୍ ୱାନ୍ ଗୋଟେ ନମ୍ବର ଅଛି, ତାହେଲେ ସେଥିରେ ଏଟା ଜିରୋ ଦେଇଛି। କଣ ଦେଇଛି? ଜିରୋ ଦେଇଛି। ତାହେଲେ ଜିରୋ ପ୍ଲସ
I into K जीवो माने पर अपने संख्या दे दी B जाएगा B अच्छी किंतु A जाएगा कौन है जी जीरो हो जाएगी मुझे लगा ताले A का लिखा जाए डायरेक्ट उठा लिख दिया जाए I into B ताले जो मेरे सारे A का इमेजिनरी परमाणु नहीं ना तो जो मेरे सारे कॉम्प्लेक्स नंबर परमाणु नहीं ना अच्छी A डाक मध्य और क्वाज जाए पारी वो कॉम्प्लेक्स नंबर बोलिए क्वाज जाए पारी वो मुझे लगा या कि मध्य खाली कौन भी क्वाज जाए पारी वो उन्हें कॉम्प्लेक्स नंबर बोलिए क्वाज जाए पारी वो जोड़े की रियल पार्ट का कौन अच्छी रियल पार्ट इज इक्वल टू कहते रियल पार्ट इज इक्वल टू कहते जीरो इमेजिनरी पार्ट कहते आई एम जेड वन इज इक्वल टू कहते बी ताले जेहेतु जो केस रे केवल इमेजिनरी पार्ट थी वो रियल पार्ट जीरो ही जाए थी वो ताकु को आज वो प्योरली इमेजिनरी नंबर कौन सी बात वो सॉरी प्योरली इमेजिनरी माने ए जो इमेजिनरी नंबर टा होजी कोन केवल ए कॉम्प्लेक्स नंबर होजी ए कॉम्प्लेक्स नंबर टा कोन हो ए कॉम्प्लेक्स नंबर इज इक्वल टू प्योरली इमेजिनरी नंबर से बढ़िया जदी कॉम्प्लेक्स नंबर उठे देई छी माने कर z2 उठे देई छी कोन देई छी कॉम्प्लेक्स नंबर उठे देई छी के z2 ताले z2 रो फॉर्मेट कोन देई छी माने कर देई छी a प्लस i * b जगह रे कोन हो जाई छी b जगह रे 0 हो जाई छी बुझला ताले आकु शॉर्ट में लिख दे पर वही बढ़िया ताले i * 0 हो गेले 0 हो जबो ए ए माने केवल संख्या दे दियो माने कर सपोज z3 इज इक्वल टू माने कर 5 दे दी ताले 5 को हम किन एक्सप्रेस कर परबा 5 को मध्ये दे एक्सप्रेस कर परबा i * 0 फॉर्मेट रे ताले ये कॉम्प्लेक्स नंबर फॉर्मेट रे गला ताले याकु मध्ये कोन लिखो जाय परबो कॉम्प्लेक्स नंबर बोली कह जाय परबो किंतु एही कॉम्प्लेक्स नंबर को कोन लिखो आजबो ताले एही कॉम्प्लेक्स नंबर को कह जाय प्योरली प्योरली ताले ये को पार्ट 0 इमेजिनरी पार्ट 0 ताले को पार्ट अछि रियल पार्ट अछि ताले प्योरली को पार्ट अछि रियल पार्ट ताले प्योरली रियल नंबर बुझला ताले एही कॉम्प्लेक्स नंबर को कोन लिखो आजबो एही कॉम्प्लेक्स नंबर टा को कह जाय प्योरली रियल नंबर बोली से बढ़िया या कुटे कॉम्प्लेक्स नंबर पा जाय परबो ताकु कहला प्योरली रियल नंबर या कु मध्ये गोटे कोन लिखा जाय परबो या कुटे मध्ये कॉम्प्लेक्स नंबर लिखा जाय परबो कोन पाई या कॉम्प्लेक्स नंबर फॉर्मेट रे एक्सप्रेस कर जाय परबो बोली तेनु एही कॉम्प्लेक्स नंबर टा कोन लिखो हेबा प्योरली इमेजिनरी नंबर बुझा छ सर ताले गोटे कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली इमेजिनरी नंबर हे परबो प्योरली रियल नंबर हे परबो किंबा कॉम्प्लेक्स नंबर हे परबो बुझिया समस्तर तरे कॉम्प्लेक्स नंबर भितरे ए रो वैल्यू बी रो वैल्यू देई जी ताले सेटा कॉम्प्लेक्स नंबर होबो जदी ए बी रो वैल्यू देईनी सपोज ए डा 0 दे दीजी माने प्रथमटा रियल पार्ट 0 दे दीजी ताले से प्योरली इमेजिनरी नंबर जदी हमर को पार्ट 0 अछि इमेजिनरी पार्ट 0 अछि ताले रियल पार्ट इमेजिनरी पार्ट 0 हे रियल पार्ट अछि ताले रियल पार्ट कोन लिखा जइबो रियल पार्ट को आजबो प्योरली रियल नंबर माने खाली संख्या रखाई माने ताको मध्ये गोटे कॉम्प्लेक्स नंबर कर दे पाइबो किबा एबडा आई बी फॉर्मेट रे मन को लिखाई जे माइनस आई इनटू 5 ताले ए लिखाई जे बडा फॉर्मेट माने ए मध्ये गोटे कॉम्प्लेक्स नंबर हबो किंतु आकु खाली मध्ये गोटे इमेजिनरी नंबर मध्ये कह दे पाइबो कोन पाई एइधे ता आगे केते अछि 0 अछि रियल पार्ट नाही ना रियल आउ इमेजिनरी को मिसेई ना कॉम्प्लेक्स नंबर बना जाय तेनोटे जे रियल नंबर नाही ना तला प्योरली इमेजिनरी नंबर बोली कहले पाइबो टोटल गुटे कॉम्प्लेक्स नंबर बोली कहा जाय पाइबो खाली इमेजिनरी नंबर बोली मध्ये चलिबो खाली कॉम्प्लेक्स नंबर बोली मध्ये चलिबो किछि असुविधा नाही बुझे तो समस्त करै जे पर्यंत ताले पुनी आ को आमे आगे डिस्कशन करिबा ताले पिला मन देखो ठीक है एबे आमे आई रो वैल्यू विषय रे डिस्कशन करथिले बुझला हम का हम का पर डिस्कशन करते थे आई रो वैल्यू पर डिस्कशन करते आई के कहां को कहबा माइनस 1 रो रूट ओवर पा में केते बोली कहबा आई बोली कहबा ताले जदी आई रो स्क्वायर मिल जाए ताले कोन हो जदी हम आई रो स्क्वायर ले आइबो ताले माइनस 1 रूट ओवर को स्क्वायर रूट उठ जाए ये हो गते माइनस 1 जदी आई रो क्यूब रूट क्यूब ने आ जाए ताले कोन हो आई रो क्यूब ने गले ये हो गते आई स्क्वायर इनटू आई कर आई क्यूब हो ताले ए डा हो गते याकु कह दिबो ए होया माइनस 1 इनटू आई इज इक्वल टू माइनस आई ताले डायरेक्ट हम लिख देले केते लिखबी ताले याकु कह दिबो माइनस आई लिख पाबो बुझला समस्त हमर से बोला आई फोर्थ लिखले केते लिखबी आई फोर्थ जदि लिखबे आई रो पावर फोर्थ लिखबे चाहिबी ताले केते हो बोलन करबो केते हो सर
तार मु जानली जे i स्क्वायर रो स्क्वायर तला i स्क्वायर में केते -1 -1 रो स्क्वायर जे केते +1 तला i स्क्वायर i 43 डिवाइड केते दिबो कोन बात इतला कार वाली विषय रे इतला i रो वैल्यू विषय बुझिला तले जन को सर यार रिक्वायरमेंट कोन यार आवश्यकता कोन कोन पय हम आपको पढिबा तले यार किछि जेतो हम मैथमेटिक्स पेबा तार एप्लीकेशन हमें देखिबा उठ तार एग्जांपल रे जाऊ किन कोन करा जाउ जी करा जीव ता देखा जीव तले जणि लोग सर सपोज दे इज i टू द पावर 8 के दे इज व्हाट इज द वैल्यू ऑफ i टू द पावर 8 बुझला तले आकु हमें संख्या आकार प्रकाश होले केते हो देखिबा बुझला तले जणि लोग सर i टू द पावर आकु चिन्ह पावर ताकु 4 रहइबो तले पावर केते रहइबो 4 रे तले 4 रे केते हो 4 2 गुने 8 पावर बोले केते 0 बुझला 4 रो गुणित कइ सर प्रकाश करा पे चाहिबो तले जण कहबो सर हम जानि जो घातल घातले गुणी हे जाय तले 4 9 2 गुण देले मते 8 बारी पड़े मन करो आउट एग्जांपल लबा मन करो 16 दे पावर दे केते 16 16 को केते रहबो 4 मन करो जण कहबो सर 15 दे 15 को 4 रहबा 15 को 4 रहले केते हबो 4 3 12 बोली बोली केते 3 तले 4 ये गुण देले केते 3 हेला केते 12 आ ता कांथे बोल लगे ते 3 तले 15 को भागबा को बढ़िया 15 को भांगी 4 गुण 3 कांथे मिसाण 3 बुझला तने को सारे टीम कोन को जति मुडे तोरे एग्जांपल लेबी तार जति हम सॉल्व करबा हबो माने कर i टू द पावर 8 देजी तले i टू द पावर 8 जति देजी तले हम किन भांगबा हमें तले भांगबा इंडिया i टू द पावर को जति 4 लो गुण तो के साथ प्लस करबो 4 गुण 2 भांगबा को भांगबा 4 गुण 2 बुझला समस्त नंबर क्लियर समस्त नंबर ताजन बसरे घातर घात जदि हमें टैक कोइ आकु लिखिया में चाहिबा गुण गुण न केते होए घातर घातर गुण होए त i टू द पावर 4 तार पावर 2 जन बसरे i रो पावर 4 जे केते होए i रो पावर 4 जे केते होए i रो पावर 4 जे 1 होए त जन के बसरे केते होबो त 1 1 रो स्क्वायर इज इक्वल टू 1 त जन के बसरे i टू द पावर 8 इज इक्वल टू 1 बाहर तर आंसर बुझिरा समस्त न i टू द पावर 8 रो आंसर केते बाला 1 बाला जणे कहबो सर i टू द पावर दे दी 15 के दे दी i टू द पावर दे केते i टू द पावर दे केते 15 त सर i टू द पावर 15 रो वैल्यूडा केते बाहरिबो हम देखिबा बुझिला त मो कहिबा आंसर रे i टू द पावर दे 15 दे छी तले पावर को आगो 4 रो गुणित कइ सबारे प्रकाश कर देबो कहिनि तले i टू द पावर एबडा कर देबो 4 गुण 3 जे 12 पदर इदि हल्लो 3 वाला 4 गुण 3 जे 12 आउ बड़ी पड़ला केते बड़ी पड़ला सर 3 तले आमे जानि जो याकु गुटे भरिया रखिबी याकु तो अलग करबी किंदि आमे याकु जो घात केतले मिसि जाय जते बेले आधार समान थाए गुणी हे थाए घात तले मिसि जाय तले i टू द पावर इन कइ परबी 4 गुण 3 गुण र i टू द पावर करि परबी 3 क्लियर समस्त हमर तले 4 गुण 3 घात र घात कोन हो मु जति ह दुइटा संख्या गुणी ना अछि तले याकु मु घात र घात हिसाब प्रकाश होइ परबी तले i टू द पावर केते हिजबो i टू द पावर 4 टू द पावर केते हिजबो 3 बुझेला समस्त हमर तले ए हिजबो केते i टू द पावर 3 तले हमे साथ देखबा कोन कोन जानि जो वैल्यू तले i टू द पावर 4 जे 1 बोली हमे जानि जो तले 1 रो पावर इज इक्वल टू केते 3 तले एटा ता पर देखा सर i 3 i टू द पावर 3 जे केते i टू द पावर 3 जे माइनस i माइनस i केते माइनस i तले जने को सर i टू द पावर 3 जे केते हो i टू द पावर 3 जे खाली 1 हो सेटा 1 अछि 1 टू द पावर 3 जे केते हो खाली 1 हो i माइनस i अछि माइनस i रे 1 बोलले केते हो माइनस i तले आंसर केते हो तले i टू द पावर 15 इज इक्वल टू जने को सर i टू द पावर 15 इज इक्वल टू आंसर केते हो माइनस i ला बुझला तले ई फॉर्मेट भितरु जो जे कोन सी डेट रखिया के पड़िबो आमे इति को भितरे जे कोन सी डेट रखिया पई पड़िबो बुझला समस्त हमर तले जण कहबो सर आई टू तुम तमे करबो आई टू द पावर 27 जे केते हबो आई टू द पावर 25 इज इक्वल टू केते हबो आई टू द पावर 99 इज इक्वल टू केते हबो आई टू द पावर 57 इज इक्वल टू केते हबो तले सिंपलीफिकेशन करबो जिंदगी आई रे सब आई रो वैल्यू डा आई इतरो वैल्यू डा माय आई दो माइनस 1 रहतबो नले माइनस आई रहतबो नले कोथ रहइबो 1 रहतबो बुझिया समस्त हमर एई फॉर्मेट रे समस्त ताकु भांगिबो क्लियर समस्त हमर एई को कंपाइन टास्क समेत को करिबो बुझिला समस्त हमर
ताले ए दिक करिवो समझते ताले ए बडे आमे ताले मैथ करबा एक्सरसाइज भितरे ए सब गणित सब आसीबो आ कोइन का सिंपलीफाई करबा बुझला ताले एबे हम देखबा कोन अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर कोन देखबा अलजेब्रा कॉम्प्लेक्स n o dot माने नंबर बा n u m b यार नंबर इन दियो चलबो ताले रे अलजेब्रा माने कोन जो हमें गणित ग्रंथ अलजेब्रा रे पढ़ीती नवम श्रेणी रे पढ़ीती किमा दशम श्रेणी रे पढ़ीती जे को चैप्टर रे जो परिमेय संख्या चैप्टर उठिला आखितरे पढ़ीती कोन पढ़ीती क्रमिक विनिमय नियम कोन सहयोगी नियम कोन संवृत्ति नियम कोन तो ए सब विषय देखि जानती बुझला ता विषय आउ टीडी मु शॉर्टली एडे डिस्कशन कर देबी अले फास्ट हम देखिबा कम्यूटेटिव लॉ कोन देखिबा कम्यूटेटिव लॉ अले समस्त जानि जो कम्यूटेटिव लॉ माने कोन क्रम विनिमय नियम अले a plus b is equal to b plus a अले हम कोइबा कम्यूटेटिव लॉ बोली कोइबा जदी a plus b is equal to b plus a हबो ताले ये कम्यूटेटिव लॉ को मानिला बोली कोआ जइबो यदि a गुटे कॉम्प्लेक्स नंबर b गुटे कॉम्प्लेक्स नंबर हबो b रे a को मिसेले जा हबो ए रे बी को छले ताहा बोली को कॉम्प्लेक्स नंबर ओबे कम्यूटेटिव लॉ तन कम्यूटेटिव नियम को कॉम्प्लेक्स नंबर एडिशन मानिबो किंतु सबट्रैक्शन मानिबो कि ना सबट्रैक्शन काहा को मानिबो नहीं क्लियर समस्त हमर तारे कम्यूटेटिव लॉ ओबे को नंबर कम्यूटेटिव लॉ ओबे सही कॉम्प्लेक्स नंबर ओबे एडिशन ऑफ कम्यूटेटिव लॉ तले कम्यूटेटिव लॉ को केतर मानिबो कोथरो एडिशन रो कम्यूटेटिव लॉ को मानिबो जोग को मानिबो वियोग को मानिबो नहीं तले से क्रम विनिमय नियम जो का रो सबट्रैक्शन रो मानिबो नि किंतु एडिशन रो मानिबो किंतु a माइनस b इज इक्वल टू b माइनस a होए कि होए नि तनो से कॉम्प्लेक्स नंबर केस रे मध्य फेडाना को मानिबो नि बा सबट्रैक्शन को मानिबो नहीं क्लियर जके एतला को लॉ विषय रे कम्यूटेटिव लॉ विषय रे तापरे तापरे कोन पडिबा एसोसिएटिव लॉ समझ जाय जो एसोसिएटिव लॉ माने होजी सहयोगी नियम को लॉ आसो सेटिव लॉ तले सहयोगी नियम समझ जाय जो एडिशन कोले एसोसिएटिव रे मते मानिबो अने तले a प्लस b प्लस c जन के अनुसार a प्लस b प्लस c तले एडिशन रो एसोसिएटिव लॉ मानिबो किंतु सबट्रैक्शन रो एसोसिएटिव लॉ मानिबो कि कॉम्प्लेक्स नंबर मानिबो नहीं बुझिया जाउ सर या पूर्व आर गुटा में नियम पढ़ले संवृत्ति नियम कोन पढ़ले संवृत्ति नियम ताक बाद जे क्लोजर लॉ कोन को लॉ बाद जे क्लोजर लॉ क्लोजर नियम लॉ बा संवृत्ति ताले क्लोजर लॉ माने कोन ताले क्लोजर लॉ माने होती कोन जदी दुईटा कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐड करा जइबो का को ऐड करा जइबो दुईटा कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐड करा जइबो ताले जो नुवा जो नंबर डा बाहरिबो से मदे कॉम्प्लेक्स नंबर हेतिबो बुझि न जइबो कि आउ तर डिटेल बुझो जी नेचुरल नंबर रे नेचुरल नंबर को ऐड करले नेचुरल नंबर बाहरले आमे कहिबा जे नेचुरल नंबर क्लोजर लॉ बा संवृत्ति नियम को मानिला माने 2 रे 3 मिसेले 5 ला 2 गुटे गण संख्या 3 गुटे गण संख्या 5 मदे गुटे गण संख्या तले आमे कहिबा जे गण संख्या संवृत्ति नियम को मानिला जो थुरु आमे नेइथिलो उत्तर सेइथिरु गुटे बाहरला गण संख्या सेट रु नेइथिलो आमे उत्तर बाहर केला पर हम पाइलो को सेट रो सेही गण संख्या सेट रो उत्तर पाइलो से बेला कॉम्प्लेक्स नंबर रो हम दिन बाद दुटा संख्या ताको एडिशन करबा बा सबट्रैक्शन करबा ताले हम जो आंसर आ मिलबो को नंबर सेट रो मिलबो कॉम्प्लेक्स नंबर सेट रो मिलबो त हम कहबा कोन कॉम्पैक्ट कॉम्प्लेक्स नंबर ओबे कोलो क्लोजर लो कोलो क्लोजर लो ताले स्पेलिंग होती क्लोजर सी एल ओ क्लोजर सी ओ एस यू आर बुझला एस क्यू आर क्लोजर बुझला समस्त हमर ताले क्लोजर ताले क्लोजर हम बुझिया समस्त संपूर्ति नियम क्लियर समस्त जाके ता परे देखिबा फास्ट देखले कम्युटेटिव लॉ ता परे देखले एसोसिएटिव लॉ ता परे देखले क्लोजर लॉ एबे देखिबा एडिटिव इनवर्स आउट देखिबा एडिटिव आइडेंटिटी
ताले आइडेंटिटी माने होछि अभेद अभेद माने जे परिवर्तन होबनी बुझला दोस्तों ताले एडिटिव आइडेंटिटी माने कोन मिसेले एडिशन कले कोन एडिशन कले तार कॉम्प्लेक्स नंबर रो वैल्यू चेंज होबो ताले 0 + i (0) जदि ऐड कर दिया जे माने 0 ऐड कर दिया वाला ताले किछ चेंज होबो नाही ताले 0 + i (0) इज कॉल्ड एडिटिव आइडेंटिटी माने एई जीरो संख्या जीरो तमे जे कोन संख्या रे मिसेले कोन होबो सेई संख्याटा बाहेर बुझला ताले कॉम्प्लेक्स नंबर रे तमे जदि एही संख्याटा को मिसेइबो ताले आइडेंटिटी अभेद माने किछ परिवर्तन होबो नै एही संख्याटा रहइबो बुझला ताले सेहिति पई को आ जाय कोन जे एडिटिव आइडेंटिटी इज इक्वल टू के 0 + i (0) जे आकु कॉम्प्लेक्स नंबर फॉर्मेट रे को आ जाय जीरो बोली नॉर्मल फॉर्मेट रे कोन लिखा जाय एटा रियल पार्ट भी 0 इमेजिनरी पार्ट भी 0 ताले तार डायरेक्ट हम कोरे कते बोली 0 ताले कोन संख्या रे 0 मिसैले सेई संख्याटा बाहेरो आइडेंटिटी माने किछि परिवर्तन होबे अभेद माने जहां आछे तहां रहइबो बुझला बदलिबो नाही ताले ये आसला एडिटिव कोन दिला इनवर्स से कोदि एडिटिव इनवर्स माने कोन जो मिसै दिया जइबो जदि 0 बाहेर पडबो बुझला मिसैले केते बाहेर पडबो 0 बाहेर पडबो ताकु कोन लिखा जइबो एडिटिव इनवर्स बोले कोआ जइबो बुझला ताले को उरे संख्या जदि अछि ताले सेही संख्या रो कोन मिसैले 0 हे जइबो ताकु तोरे कोन लिखा जइबो एडिटिव इनवर्स बोले कोआ जइबो बुझला बसर माने कोन संख्याटा अछि a + i (b) एतरे कोन मिसै देले 0 हे जइबो जदि मु इन मिसैबी जे मिसैबी माइनस ए कु माइनस प्लस से कटि जइबो जन को सारे माइनस आई इनटू बी मिसै देले ताले ये 0 हे जइबो अबो यो बोली ताले मु कहिबी एही संख्या रो एही संख्या को एडिटिव इनवर्स बोली कहा जइबो कोन लिखा जइबो एडिटिव इनवर्स ताले एडिटिव इनवर्स माने कोन कोन मिसै दे 0 ताले ई के आ से मिसै दे 0 सेला यार एडिटिव इनवर्स के ये हो जतार एडिटिव इनवर्स मिसले के देबो 0 हो जबो बुझला त एक टर्म से किछ यूज करबा वाले आके भीतर ता बिषय में किछ जानले बुझला एते रिक्वायरमेंट नाही कि ता बिषय में ठीक जानि थो नले ता बिषय रे थिवो ना डाउट सुनि थिवा जिन जोडे दिन मन कर पचारिला आमे जदि से नाडा को मने पड़े बर रिकॉल कर पड़ थवा नाडा बुझला एडिटिव इनवर्स माने फाइंड द एडिटिव इनवर्स माने हेटर ता खाली एतरे ए अछि माइनस ए कर दो बी अछि माने जन को सर टीम जतरे कोन करबो ए माइनस आई इनटू बी थिरे कोन करबो सर तार एडिटिव इनवर्स केते होबो ए रहि जबो केते माइनस ए माइनस रहि जबो कि प्लस आई इनटू बी त ये ता रहि जबो एडिटिव इनवर्स मिसै रे जिन 0 होतो मिसै रे कोन होतबो 0 होतो बुझिया समस्त हमर एतना का विषय रे अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर विषय रे बुझिया समस्त हमर क्लियर समस्त आइ जाके तापर हम आपको जीवा देखबा कोन कोन डिस्कशन करबा साले पिला माने एबे पढिबा हम कोन कॉम्प्लेक्स कंजुगेट पढिबा कोन पढिबा कॉम्प्लेक्स कंजुगेट कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ताले एक कॉम्प्लेक्स नंबर रो जेड जो एक कॉम्प्लेक्स नंबर हुए तार कॉम्प्लेक्स कंजुगेट के हो ताले कंजुगेट ऑफ जेड इज इक्वल टू के हो जेड बार हो बुझला दोस्तों रो जेड ऊपर एक कार दिन तक पारिबो जेड बार बोले ताले जेड रो कंजुगेट ऑफ जेड बार जदी जेड इज इक्वल टू ए प्लस आई बी हुए बुझला तार तार कंजुगेट केते हो तार कंजुगेट हे जबो ए माइनस आई इनटू बी तार तार रियल पार्ट डा किछ चेंज होबो नी तार इमेजिनरी पार्ट डा नेगेटिव हे जबो जने कहबो सर जेड वन जदि गुटे कॉम्प्लेक्स नंबर हुए तार तार मन करो छी 2 + i * 3 केते होसी 2 + i * 3 ताले सर जेड बार इज इक्वल टू केते होबो से हे जो 2 - i * 3 जदि जेड 2 गुटे नंबर हुए जदि तार हुए -3 - i * 5 ताले सर जेड बार ताले जेड 2 रो बार केते होई जेड बार बार ताले जेड 2 बार केते हो ताले से कहबो -3 को -3 सर किछि चेंज होबो नी ताले चेंज हम कोडे इमेजिनरी पार्ट रे माइनस अछ माने कोन हे जीवो प्लस हे जीवो प्लस रे माइनस हे जीवो ताले ये हे जो केते i * 5 बुझियला समस्त हमरो
क्लियर समस्त ने जाके ताले कॉम्प्लेक्स कंजुगेट किन बाहर रह जाए समस्त जानि पालो तारो टिके हमें प्रॉपर्टी केतरा पढिबा तीनटा धर्म बा प्रॉपर्टी विषय हमें पढिबा ताले जणि व्यवसाय रे हमरो बाहरला फास सर जेड बाहरला जेड एतिकला जेड बार इज इक्वल टू एतिकला ताले सर जेड बार रो पुनि जाने आउथरे कंजुगेट न बा ताले कोन होबो ताले सर यार कंजुगेट न भूली जा बाकी समस्त कथा यार कंजुगेट ए को ए रहिला माइनस थ्री प्लस होई जीवो आई इनटू बी ताले सर हम देखिले जे सर प्रथमे जति देथिला सेति कि हमकु मिलला बुझिया समस्त हमर ताले कटे गला जेड इज इक्वल जेड इज इक्वल कोन हो ताले डबल जदि दुई थरा मिल जीवा कंजुगेट जेड रो ताले से पूर्व जेड सहित समान हे जीवो बुझिला समस्त हमर जोडे भी जेड रो कंजुगेट रो कंजुगेट निया जीवो ताले से खाली जेड हे जीवो मीन माइनस माइनस प्लस हे जाय सेई भलिया कंजुगेट रो कंजुगेट नै गले खाली से कॉम्प्लेक्स नंबर हे जीवो क्लियर ताले एथला फर्स्ट प्रॉपर्टी एबे पुनि देखबा कोन सेकंड प्रॉपर्टी ताले सेकंड प्रॉपर्टी कोन कहू जी जदी कोनोसी कॉम्प्लेक्स नंबर रे तारो कंजुगेट को मल्टीप्लाई कर दिया जाए ताले केते होबो ताले समस्त जानि जो a plus i into b ये ला a minus i into b ताले a plus b to a minus b ले a square minus b square बने i b रो whole square ताले a square रो square जेके a square गला minus i square जेके ते वो i square जाने अंति minus one बोल जाने अंति i square जे minus one b रो square जे b रो square minus minus plus a square है minus minus plus b square ताले हमें finally कौन answer पाएगे कॉम्प्लेक्स नंबर इनटू इट्स कंजुगेट इज इक्वल टू कोन होबो रियल पार्ट रो स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट रो स्क्वायर कोन बोली पाइले रियल पार्ट रो स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट रो स्क्वायर ताले ये थिला मते हमरो फार्मूला ये थिला मते हमरो उते फार्मूला ताले ई दुईटी फार्मूला को हमें यूज करिवा क्लियर समस्तंकर बुझे जो समस्तंकर ताले उते कॉम्प्लेक्स नंबर को जदि तारो कंजुगेट को दुई थरो ने निया जाए बा तार दुई थरो कॉम्प्लेक्स नंबर डबल थरो कॉम्प्लेक्स कंजुगेट बाहर कर दिया जाए ताले से मूल नंबर सहित समान हे जीवो ताले जेड रो बार इज इक्वल टू जेड हे जीवो जणी को सारे चारटा बार देले कोन हो हे जा से जेड हो और टाइम मिले कोन हो और टाइम मिले जेड बार बार मन कर सको सारे पांचटा बार दिस ताले कोन हो जेड बार हो बुझिला दोस्तों इवेंट टाइम हेले कटी जीवो और टाइम हेले रही जीवो बुझिला दोस्तों गुटे बार रहबो बुझिला दोस्तों क्लियर जाके ताले हम देखले फर्स्ट प्रॉपर्टी कोन देखले जेड इन इज इक्वल टू कोन देखले जेड सॉरी फर्स्ट कोन देखले जेड किन बाहरला कंजुगेट जेड इज इक्वल टू ए प्लस आई बी हेले जेड बार इज इक्वल टू ए माइनस आई बी हे जीवो माने इमेजिनरी पार्ट रे केवल नेगेटिव हे जीवो बुझिला तापर हमें फर्स्ट प्रॉपर्टी देखले धर्म देखले जे गणित तो कोन यूज करबा कॉम्प्लेक्स नंबर रो सॉरी कंजुगेट रो देखले जे डबल टाइम जदि जेड बार ने निया जाउ जे ताले से कोन हे जीवो से प्रीवियस कॉम्प्लेक्स नंबर सहित जो नंबर निया जा ता से से समान हे जीवो सेकंड प्रॉपर्टी कोन कहू जे जदि कॉम्प्लेक्स नंबर को तार कंजुगेट से तो मल्टीप्लाई कर दिया जीवो ताले रियल पार्ट रो स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट रो स्क्वायर करले जति कहबो सेटा हमर आंसर बुझला त को मैथ को जदि z z बार मल्टीप्लाई तो ता जगह केते पकाई देबो a² + b² पकाई देबो बुझला समस्त हमर कि मु जदि कोन से जगह रे a² + b² लिखा के ता जगह z z बार पकाई देले किसी दोरी बात नै त एही दिन सब हम यूज करबा बुझला जदि जन को सार लेखु लेखु जन लिखि देबो सार z z बार सार मोर 0 हे गला बाहर को बाहर को सर कहते देला जीरो ही गला ताहले तुम्हें कौन बुझिबो ताहले बुझिबो जे जेड डा निहाती जीरो ही थिबो कौन ही थिबो जेड इज इक्वल टू कौन ही थिबो जीरो प्लस आई इनटू जीरो ही फॉर्मेट रे थिले ही जाय कि से जीरो हो नहले जीरो ही बो नहीं बुझला तो समस्त हमरो जदी जन को बुझी कौन जेड इनटू जेड बार इज इक्वल टू जीरो दैट मींस जेड इज इक्वल टू जीरो कौन ही थिबो जेड इज इक्वल टू जीरो ही थिबो नहले केबे भी जेड इनटू जेड बार जीरो ही परिबो नहीं क्लियर समस्त हमर बुझिएला समस्त हमर ताले एथला का विषय रे एथला कॉम्प्लेक्स कंजुगेट विषय ताले पिला माने गुडे क्वेश्चन देई छी एक्सप्रेस याकू इन फॉर्म ए बडे बुझला
तजदि एई भड़िया क्वेश्चन को ए भड़िया फॉर्म रे करम रे कहि छबो तले हम कोन करब समस्त जानि जो नवम श्रेणी उठिला जो अपरिमेय विशिष्ट फल रे प्रकाश कर बुझला सॉरी परिमेय विशिष्ट फल रे प्रकाश कर गणित करबो तो √2 √2 √3 √2 + √3 ए भड़िया गणित करथिबो समस्त याकु तळडा कर हटे लउले ए तळडा को हटाय माने कोन करथिले √2 √3 कोथिले उपरे √2 √3 कोथिले उपरे ताले कोन जाउथला ए आउथला √2 स्क्वायर ए रा केतका स्क्वायर √2 स्क्वायर √2 स्क्वायर केते होला 2√2 ए √3 स्क्वायर जे 3 उपरे आउथो केते √2 √3 रो होल स्क्वायर बुझला ताले √2 स्क्वायर जे 2 होबो √3 स्क्वायर जे 3 होबो तडा जो माइनस आ उठिबो ताकु तबे सॉल्व कर दो बोले लेखा दला ताको ए भला करबोली को कहदला मन पड़ जे मन पड़नी तो से बड़े आकु मध्ये से बड़े फॉर्मेट करे बोली कहि माने कोन ए तडा को कॉम्प्लेक्स नंबरटा हटे दियो माने उत्तर सु जक उठि जो तळे बड़े संख्या रे दियो तले संख्या ए तडा को हटाय माने कोन करे पड़ो हमकु 2 + 3 आई दे जे तळे अछि 5 - 2i तले हटि बो किंदे जदी मु तळे गुणि देबी 5p + 2i तले ऊपर केते गुणिबी सेई समान ए 5p + 2 × i तारे पर काम करो ता देखो ठीके से कोन कहू छी इडा हेलो फार्मूला कोन 5 + √2i² जे केते हो तले आले एंटी आई स्क्वायर जे केते -1 - 1 से कोन जीवो प्लस हे जीवो कोन भाई 2i² जे केते माइनस से आने मिले जे केते माइनस एंटी हे माइनस 2i² 2i² जे केते 2 स्क्वायर जे 4i² जे -1 - -1 प्लस 1 हे जाता बुझला दोस्तों त ए वाला केते तले माइनस ए वाला माइनस हो माइनस माइनस कटे गला प्लस हो बुझला दोस्तों तले ऊपरडा केते जीवो ऊपर किन मल्टीप्लाई होए बटर ने ऊपर डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ पड़बो 2 × 5 = 10 होबो 2 × 2 × 2 केते होबो 2 × 2i = 4i 3 × 5 = 15i 3 × 2 = 6 ताले 3 × 2 = 6 i into i जे i² = केते जीवो -1 ताले ये वाला केते -6 बुझिया समस्त हमर ताले 10 रु 6 गले के तो हो 4 15 रे 4 छ के तो हो 19 19i तळे 25 4 29 ताले ए भला फॉर्मेट रे आसीनी तेनु याकु रखिबा या तळे थरे 4/29 प्लस 19/29 ताले हेंस जने पचाई वो x is equal to केते बाहरिला 4/29 एंड y is equal to केते बाहरिला 19/29 क्लियर समसोर मैथ हो जी वेरी इजी जदि हम स्टेप बाय स्टेप पूरा नीट एंड क्लीन भाबे करिके देखिबा पूरी देखा दो न्यू एपिसोड रे नो